कितना खूबसूरत होता है वो मंजर जब इंसान तुम्हारे सामने तुम्हें प्रेम दिखाए, तुम्हारे पीठ के पीछे तुमसे जले, मन ही मन तुम्हारा कुछ बिगाड़ने की चाल में उलझा रहे, परेशान रहे। जब भी तुम अंदर से मजबूत बन जाओगे अपने जीवन में, जब तुम लोगों को, दुनिया को तार्किक होकर के देखना शुरू करोगे, समझना शुरू करोगे, लोगों को पढ़ना शुरू करोगे, तो तुम्हें समझ में आएगा कि तुम्हारे सामने हंसने वाले सभी चेहरे तुमसे खुश नहीं है। तो तुमको दिखावे से भरे लोगों से नफरत होनी शुरू हो जाएगी और तुम्हें दिखावे से ऊपर के लोग पसंद आने शुरू हो जाएंगे। तुम जान पाओगे कि कौन लोग तुम्हारे अपने हैं, कौन लोग हैं जो तुमसे वास्तव में खुश हैं और कौन लोग हैं जो सिर्फ ढोंग करते हैं।